So this is gravitation second lecture. Now we'll be discussing we had done last time acceleration due to gravity at height h, at depth due to shape of the earth. Now आज हम लोग बहुत important derivation करेंगे, which is variation in g due to rotation of the earth. due to rotation of the earth. Now we know that earth is considered to be a spherical shape, right? Yes, sphere. This is the क्या कहते हैं भाई इसको, पता है क्या कहते हैं इसको? एक्सिस. इट रोटेट्स विद एन एंगल ऑफ वेलोसिटी ओमेगा, पता है ना? ओमेगा, ओमेगा का फॉर्मूला है 2 पाई बाय टी, वेयर टी ऑफ रोटेशन इज 24 आवर्स. So omega will become 2 pi by 24 hours. बराबर है? तो ये घूम रहा है ऐसे. Earth का shape क्या है? Sphere है. Can I say this is the axis and this will be the equator? Very good. तो ये तो Earth का center हुआ. हुआ ना? Where is the center? Center is inside. Earth का shape circle नहीं है. Earth का shape is sphere. ऐसे. तो center ये हुआ भाई. काटेंगे ना अंदर रहेगा सब. हाँ समझ आ रही है. दिस इज द रेडियस आर विच यू आर मूविंग. इज द मास एम. सपोज यू आर देयर ओवर हियर. तुम कहां पर रह रहे हो? तुम अफ्रीका में रह रहे हो, है इक्वेटर पे. ऐसे तो व्हेन द अर्थ मूव्स यू विल बी परफॉर्मिंग सर्कुलर मोशन. You will be performing circular motion. बहुत सही है. With the biggest radius. अच्छा पोल पे खड़ा हो तो? अरे नो सर्कल होनी है मैन. यू विल मूव ऑन योर ओन सेल्फ. आर विल बी जीरो. यहां पर बिगेस्ट सर्कल. अच्छा सपोज आई कम टू सम अदर प्लेस विच इज नॉट एट द इक्वेटर. आई एम योर. कैन आई से दिस इज आर? दिस इज आर और नॉट? Let this angle be lambda. What is lambda, sir? Lambda is called as angle of latitude. क्यों कहते हैं इसको angle of latitude? हम देखते हैं अगर हम इसका circle बनाएं. अच्छा मैं और घूम रहा है तो ये भी घूम रहा है, तो this will move in this circle. Will this r, is this r equal to this r? No, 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 no. Let this r be chota r. Are you getting my point? Yes. This r is the biggest radius of the circle. It's a small r. Can I say if this is lambda, this will also be lambda beta? Alternate, no? So this, if I look at this triangle, this component is the adjacent component and this component is the opposite component. So the adjacent component is going to become r cos lambda. Are you understanding my point? So main kaun se radius mein ghoom raha hu? R cos lambda wale? Main jab equator pe tha to koi batayega lambda kitna hai? Zero. मैं जब पोल पर हूं, तुमको समझ में आ रही है सब बात? इधर लैम्डा इज लैम्डा, मेरा रेडियस कितना है? आर कॉस लैम्डा. यार डायग्राम अगर समझ गया ना तुमको डेरिवेशन आ जाएगा. ओके आगे सुनते हैं हम लोग क्या हो रहा है. इज दिस ओके विद यू? इज दिस ओके? फाइन. नाउ हम कहां पर है? आई एम हियर. वेयर आर माय वेट एक्टिंग? Towards the center. Why, sir? Towards the center. Why? How? मतलब ऐसे? Because you know you are standing like this. तो your weight will be down only na. तो down ही है, सही है. तो this is actually your weight which is there. Your real weight which is there this way. This is mg.
योर एम इंटू जी ना, दिस इज योर एम, डायग्राम दिख रहा है बराबर। अच्छा मैं चक्कर लगा रहा हूँ, लगा रहा हूँ मैं कौन से फ्रेम ऑफ रेफरेंस में हूँ, इनर्शियल या नॉन इनर्शियल? परफेक्ट, तुम देख रहे हो अभी तुम इनर्शियल में हो, मगर मैं अगर यहाँ पर हूँ गोल गोल घूम रहा हूँ तो मैं नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में हूँ, तो मेरे ऊपर कौन सा फोर्स एक्ट करेगा? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, बहुत सही जा रहा है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स रोहन विल बी रेडियली इनवर्ड्स और रेडियली आउटवर्ड्स? अच्छा मुझे कोई बताओ रेडियली आउटवर्ड्स का डायरेक्शन कौन सा रहेगा? ये रहेगा वन, ये रहेगा टू, ये रहेगा थ्री। थिंक, रेडियली आउटवर्ड किधर है? मेरा रेडियस कहाँ है? मेरा रेडियस ये है, ये नहीं लो, ये मिस्टेक सब लोग एग्जामिनेशन में करते हैं, नंबर वन बनाते हैं, दैट इज रॉन्ग। You have to take number two, which is there, which will be this way because your radius is this way, so your circular motion is this way, so radially outward will be this direction. So can I say if this will become, this is M, so this is going to become centrifugal force, which will be M omega square R. Are you happy? Huh? M omega square R. What is R? But R in terms of bada R is R cos lambda. समझ में आ रही है बात? तो ये mg है, ये cff है, मगर वेक्टर्स का एक रूल है कि वेक्टर्स को ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है तो उन दोनों को एक ही लाइन में होना चाहिए, सेम डायरेक्शन ऐड, ऑपोजिट डायरेक्शन सब्ट्रैक्ट। तो हम इसको, इसका एक कंपोनेंट इस लाइन के डायरेक्शन में बना देंगे। सो कैन आई से दैट दिस, इफ दिस इज लैम्डा, कैन आई से दिस इज वर्टिकली ऑपोजिट ऑल्सो लैम्डा, लैम्डा लैम्डा लैम्डा, so this component will become what? CFF cos lambda, yes or no? अरे CFF is this, so this will be CFF cos lambda. But what is the formula for CFF? The formula for CFF is m omega square r cos lambda into cos lambda will become what? Cos square lambda. So this is going to become m omega square r cos square lambda. नहीं समझ में आ रही है तो ये अंडरस्टैंडिंग, यस और नो? व्हाट टू मल्टीप्लाई? बिकॉज़ दिस इज कॉस लैम्डा एंड वन मोर कॉस लैम्डा इज हियर, सो कॉस लैम्डा इनटू कॉस लैम्डा इज व्हाट? दिस इज सीएफएफ ना, एम ओमेगा स्क्वायर आर कॉस लैम्डा एंड दिस इज सीएफएफ कॉस लैम्डा, सो हाउ मेनी कॉस लैम्डास आर देयर? स्क्वायर, यू अंडरस्टैंड नाउ? क्लियर हो गया, बात समझ में आ रही है? ये चीज है। तो आपका वेट आपको कहां खींच रहा है? नीचे। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का कंपोनेंट आपसे क्या कह रहा है? ऊपर जाओ, भाग जाओ। मगर हम तो स्टबर्न है, हम तो चिपके हुए रहते ना हद से, हम तो जाने नहीं चाहते किधर। तो विच फोर्स विल बी मोर? सो कैन आई से द नेट फोर्स विल बी डाउन माइनस अप? सो माई अपेरेंट वेट विल बी रियल वेट माइनस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का कॉस लैम्डा कंपोनेंट। So can I say my apparent weight will be real weight minus CFF cos lambda? Yes or no, beta? Yes or no? Apparent weight, real weight, real weight is mg. CFF cos lambda, we know the formula. Can I say my apparent weight is mg lambda? जैसे height पे gh, depth पे gd, वैसे g lambda को क्या कहेंगे हम? g, okay, g at any lambda will become g lambda ना? समझ में आ रही है बात? ये g lambda, ये lambda को हम कहते हैं angle of latitude. क्यों angle of latitude? ये latitude है ना बेटा? देखो ना, जब earth घूमेगा तो मैं भी घूमूंगा, तो ये कौन सा लाइन बनाएगा? क्या ये, इसको क्या कहते हैं हम? इसको लॉन्जिट्यूड कहते हैं ना हम, और इसको क्या कहते हैं हम? तो बॉम्बे इधर है पहले सुबह में, दोपहर में इधर आ गया, अरे शाम में इधर चला गया, रात में इधर चला गया, तो ये ऐसे चक्कर बनेगा
एंड दैट चक्कर को हम क्या कहते हैं लैटिट्यूड, और ये जो एंगल बना रहे सेंटर के साथ उसको हम क्या कहेंगे एंगल ऑफ लैटिट्यूड. कैन आई से जी चेंजेस विद लैम्डा, तो ये जी लैम्डा हो गया, जैसे जी चेंजेस विद हाइट जी एच, जी चेंजेस विद जेड जी डी, वैसे जी चेंजेस विद लैम्डा जी लैम्डा, ही कैंसिल कैंसिल कैंसिल, सो जी लैम्डा इज गोना बिकम जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर कॉस स्क्वायर लैम्डा. This is the formula. बराबर है. जी एच का फॉर्मूला है जी बड़ा आर स्क्वायर अपॉन छोटा आर स्क्वायर. जी डी का फॉर्मूला है जी वन माइनस डी बाय आर. वैसे जी लैम्डा का फॉर्मूला क्या है, जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर कॉस स्क्वायर लैम्डा, जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर कॉस स्क्वायर लैम्डा, जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर, जी लैम्डा इज इक्वल टू जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर कॉस स्क्वायर लैम्डा, जी लैम्डा इज इक्वल टू जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर कॉस स्क्वायर लैम्डा. सबको याद करके आना है. मैं बताता हूँ, मैं वो सब केसेस में आएंगे बेटा, अभी इधर सुन लो बेसिक बात समझ लो ना, बाकी हाई फाई तो हम सीटी में बात करते हैं, कोई टेंशन नहीं है. बेसिक बात आप सुन लो, केस वन की बात करते हैं. सपोज यू आर एट इक्वेटर, लैम्डा कितना है बेटा, कॉस जीरो, तो ये जी इक्वेटर बना बना ना, जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर, देखो ना एट पोल हाउ मच इज लैम्डा, सो ये कॉस 90 विल बिकम, सो जी पोल इज गोइंग टू बिकम जी. दीदी कौन बड़ा कौन छोटा, जी इक्वेटर बड़ा कि जी पोल बड़ा, जी पोल बड़ा, बिकॉज दिस इज माइनस आर ओमेगा स्क्वायर ना, सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन जी पोल एंड जी इक्वेटर, आर ओमेगा स्क्वायर, सो द डिफरेंस बिटवीन जी पोल एंड जी इक्वेटर इज आर ओमेगा स्क्वायर विच कम्स अप टू बी 0.034 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. मतलब इसका जी और इसके जी में कितना फर्क है, 0. कुछ ज्यादा फर्क नहीं है, इसके लिए हम लोग एवरेज वैल्यू 9.80 पकड़ लेते हैं सर. डिफरेंस बिटवीन दोनों 0.034 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, दैट इज ऑल ओके. समझ में आ रही है केसेस, ये डायग्राम को एकदम दिमाग में उतार लो, ये डायग्राम अगर आपको समझ गया तो यू नो एवरीथिंग. बराबर है ओके. ऐसे पिक्चर विक्चर खींचते हो वैसे ही तुम लोग अपने दिमाग में उतार लो ये चीज, ये आ गया तो ये सब तो इजी है ना भाई, एक ही लाइन में अप्लाई करना है. क्लियर. अच्छा इसमें ना कुछ सीईटी के पॉइंट्स हैं, हम वो डिस्कस करेंगे, दो चार पॉइंट है, फिर बाकी सब हम सीईटी में डिस्कस करेंगे. इफ अर्थ स्टॉप्स रोटेटिंग, कैन आई से ओमेगा विल बी जीरो और घूमना बंद कर दे. बहुत सालों से मैं घूम रही हूं, अभी मैं बंद हो गया, बस खत्म. कॉल्ड बी जी इक्वेटर जी जी लैम्डा जी जी पोल को तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ेगा, तुम घूमो या ना घूमो मैं तो जी हूं. तो जी लैम्डा विल बी जी पोल विल बी जी इक्वेटर विल बी जी मतलब अर्थ कितना घूमे ताकि जो लोग इक्वेटर पे है वो अपना वेट को फील ना करे. मैं अफ्रीका में जाके रहने लगा इक्वेटर पे, तो क्या हो रहा है कि जब अर्थ घूमेगा तो मुझे वेट अपना फील, मैं जमीन पर हूं मगर मुझे मेरा वेट फील नहीं हो रहा है, वेट फील नहीं हो रहा है. कभी आपको अपना वेट फील हुआ है कि नहीं हुआ, कभी नहीं हुआ, ऐसे हुआ है कभी, हैव यू नेवर फेल्ट वेटलेसनेस कंडीशन,
यस व्हेनेवर यू आर कमिंग डाउन यू जंपिंग इन अ स्विमिंग पूल इन एयर फर्स्ट फ्लोर से मैंने जंप किया हवा में फ्री फॉल किया है किया है स्काई डाइविंग बंजी जंपिंग अभी कुछ नहीं किया है डेला एडवेंचर्स कभी फुर्सत निकाल के जाओ अंडरस्टैंड नहीं गेट इट व्हाट्स हैपनिंग तो फ्री फॉल का आपको पता चलेगा फ्री फॉल मतलब आपको अपना वेट फील नहीं होगा अभी तो मैं खड़ा हूँ मेरे पैर दुखना शुरू हो जाएगी थोड़ी टाइम के बाद दैट इज योर फीलिंग ऑफ वेट दैट्स व्हाई ना रिएक्शन इज देयर वेटलेसनेस का मतलब होता है अपेरेंट वेट आपका जीरो हो जाए अपेरेंट वेट कौन है यहाँ पर जी लामडा जी ये जी ये जी ये जी जीरो नहीं हो सकता बेटा जी रियल है ना ये तो ये जी जी इक्वेटर तो कौन जीरो हो जाए मैं फॉर्मूला लिखता हूँ इक्वेटर का जी इक्वेटर जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर ये तो जीरो हो गया ना बेटा सो जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर सो जी विल बिकम आर ओमेगा स्क्वायर तो ओमेगा विल बिकम अंडर रूट जी बाय आर तो टाइम पीरियड विल बिकम टू पाई बाय ओमेगा ऐसा अकेला मोशन का फॉर्मूला है ध्रुव याद नहीं है ना हमको तो ये क्या हो गया टू पाई अंडर रूट आर बाय जी दिस इज द टाइम पीरियड ऑफ द रोटेशन ऑफ द अर्थ आज तो 24 घंटा है भाई मगर ये क्या होगा इसका वैल्यू आपको आएगा 1 hour 24 minutes यार इधर रेडियस ऑफ द अर्थ 6400 किलोमीटर जी का वैल्यू माना माना 9.8 ये सब तो वैल्यू सब्सूट करेंगे तो ये आंसर आएगा विल बी 5077 सेकंड्स मतलब डेढ़ घंटे में एक चक्कर लगाए एक लेक्चर का एक दिन होगा एक दिन मेरा लेक्चर एक दिन मैथ्स का लेक्चर एक दिन मेरा लेक्चर ऐसे ऐसे लेक्चर तब क्या होगा इक्वेटर पे लोग अपने आप को वेट फील नहीं करेंगे दे विल नॉट फील एनी वेट दे विल हैव अ फीलिंग ऑफ वेटलेसनेस हमने आपको 11th स्टैंडर्ड में पढ़ाया था कि आप लिफ्ट में जा रहे हो एक आदमी आया जाकर रस्सी काट दिया ऐसे दुश्मनी रस्सी काट दिया लिफ्ट कहाँ जा रही है नहीं मैं भी कहाँ जा रहा हूँ तो लिफ्ट का कोई रिएक्शन नहीं है ना मेरे ऊपर तो मैं लिफ्ट में अपने आप को क्या फील करूंगा वेटलेसनेस मैं को मुझे मेरा वेट वो टेंशन में हम लोग फिजिक्स की बात नहीं करेंगे बट वील फील वेटलेसनेस एट दैट टाइम मतलब अगर मैं एक वेइंग मशीन के ऊपर खड़ा हूं तो वो तो वेटिंग ही बता रहा है मेरा वो भी टेंशन में आ गया एकदम अंडरस्टैंड वो भी वेट नहीं बताएगा आपका ये चीज है आर यू अंडरस्टैंडिंग सो दिस इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन आजकल सीईटी में इसका ट्रेंड चल रही है जी लैम्डा इज इक्वल टू जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर कॉस पर लैम्डा जीडी का भी फॉर्मूला है जीएच का भी फॉर्मूला है जीएल जी बड़ा आर स्क्वायर अपॉन छोटा आर स्क्वायर पता है ना जीएमएस जी आर स्क्वायर जीएच छोटा आर स्क्वायर पता है वो सब फॉर्मूलास उसको हमको दिमाग में बिठा के रखना है इसमें फॉर्मूलास के सिवा और कुछ नहीं है कंसेप्ट आपको एक बार सिखा दिया तो ज्यादा कुछ एप्लीकेशन नहीं करना फॉर्मूला याद करो बराबर से सीईटी कर लो आंसर आ जाएगा आपको ओके क्लियर हो गया ये चीज डेरिवेशन क्लियर नेक्स्ट डेरिवेशन प्लीज पे अटेंशन नाउ वी विल डिस्कस क्रिटिकल वेलोसिटी इसको हम कहेंगे दूसरा डेरिवेशन वीसी सुनो मेरी बात प्लीज वीसी तो पढ़ के आया करो भाई नहीं तो नया रिकॉर्डिंग ही शुरू कर दूंगा मैं तो यूट्यूब पर सबके चेहरे आ जाएंगे कि भाई ये लोग पढ़ के नहीं आते अंडरस्टैंड ध्यान दो इधर क्रिटिकल वेलोसिटी अभी क्या करना है मुझे क्रिटिकल वेलोसिटी हम डिफाइन करते हैं सुनो ये हमारा अर्थ है एम ये सर सपोज मैंने एक टावर बनाया और प्रीत को मैं लेके गया ऊपर और मुझे उसको फेंक देना है नहीं चाहिए नहीं अर्थ पे नहीं चाहिए ओके तो आई किक हिम I give him velocity. धक्का मार रहा हूं मैं उसको हाई वेलोसिटी से सुनो मेरी बात सुनो मैंने उसको धक्का मारा क्या होगा यू फॉलो अ पैराबोलिक पाथ एंड रिटर्न बैक टू द अर्थ सरफेस ऐसे भी हो सकता है अगर और जोर से धक्का मारा तो ऐसे जाके इधर आ जाएगा
अगर और बहुत जोर से धक्का मारा तो भाई क्या होगा, तो भाई वो जा रहा है जा रहा है जा रहा है, उसको गिरना है मगर अर्थ ही नहीं है ना गिरने के लिए। अरे ही वॉन्ट्स टू फॉल बट देयर इज नो अर्थ टू फॉल ओनली, क्या होगा वो अर्थ के चारों तरफ घूमता रहेगा। कैसे घूमता रहेगा, सपोज ये हमारा प्रीत है, सुनो इधर बात, ये क्या है ग्रेविटेशनल फोर्स, ये क्या है वेलोसिटी, ये हमने पढ़ा है ना पार्टिकल जब इधर होता है इधर होता है तो क्या होता है, सर्कुलर मोशन करता है कि नहीं करता है, इधर आ गया वो, ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स, ये भी ये क्या है, ये चक्कर लगा रहा है गोल गोल, मगर ये वेलोसिटी बराबर से देना है। दिस वेलोसिटी इज टर्म्ड एज क्रिटिकल वेलोसिटी। What is critical velocity defined as? The minimum amount of horizontal velocity. Minimum amount of horizontal supply to a body above the earth surface. जमीन से नहीं कर सकते. Above the earth surface, so that it revolves around the earth in stable circular orbit. मैं थोड़ी देर में फिर से definition बताऊंगा. अभी आपको ये concept समझ गए हैं मेरे हिसाब से. ऊपर जाना सिर्फ important नहीं है. ऊपर जाके ऐसे jump मार देना important नहीं है. I go at high touch. बहुत ऊपर और मैंने जंप मार दिया तो मुझे क्या अर्थ रिवॉल्व करने मिलेगा, नहीं। दो कंडीशन है, पहले ऊपर जाना है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक पुश मारना है ताकि इट रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ इन स्टेबल सर्कुलर ऑर्बिट, एंड दैट काइंड ऑफ मिनिमम हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी सप्लाई टू अ बॉडी अबव द अर्थ सर्फेस सो दैट इट रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ इन स्टेबल सर्कुलर ऑर्बिट इज टर्म्ड एज व्हिच वेलोसिटी बेटा, क्रिटिकल वेलोसिटी, इज डिनोटेड बाय द लेटर वी सी। अभी हम थोड़ी देर में आगे बढ़ते हैं, क्या हो रहा है, it will not happen, okay, because that curvature of the earth will come into consideration. If it is properly like a sphere then what properly is sphere or no no then set, like, curvature of the earth will come into consideration, it will not fall, it will fall a projectile motion and come back to the earth surface, understand, height pe jana chahiye taki earth girne ke liye na ho, aur thodi earth ka curvature hi na ho। आगे बढ़ते हैं हम लोग, सैटेलाइट को कैसे लॉन्च किया जाता है, सुनो मेरी बात, दिस इज द अर्थ, पे अटेंशन, यू वांट टू लॉन्च अ सैटेलाइट, तो सैटेलाइट इज प्लेस्ड ऑन अ टॉप ऑफ अ मल्टी स्टेज रॉकेट। समझ लीजिए रॉकेट है, दो स्टेज हमने लिया, सैटेलाइट इसके अंदर रखते हैं हम लोग, इसके अंदर सैटेलाइट है, सपोज ये सैटेलाइट ऐसे होता है ना भाई, पता है ना, ये अंदर है, इसके अंदर है, सैटेलाइट इज प्लेस्ड ऑन टॉप ऑफ अ मल्टी स्टेज रॉकेट, मिनिमम टू स्टेजेस आर रिक्वायर्ड, कितने स्टेजेस, फर्स्ट स्टेज ऑफ द रॉकेट इज फायर्ड, इट विल टेक द सैटेलाइट सेवरल हंड्रेड किलोमीटर अबव द अर्थ सरफेस एंड विल गेट डिटैच्ड। पहले स्टेज का काम क्या है, उसको एक ऊंचाई पर ले जाए, फर्स्ट स्टेज, इसमें फ्यूल रहेगा ना, सॉलिड फ्यूल जो जलेगा जलेगा जलेगा, हमने आपको 11th स्टैंडर्ड में पढ़ाया था बैकवर्ड मोमेंटम एंड फॉरवर्ड मोमेंटम, फ्यूल जलता रहेगा रॉकेट हल्का होता रहेगा, मास उसका कम होता रहेगा, एक्सेलरेशन बढ़ता रहेगा, ऊपर जाएगा वो, और फ्यूल जब खत्म हो जाएगा तो फर्स्ट स्टेज ऑफ द रॉकेट विल गेट डिटैच्ड। अभी किसका काम है, सेकंड स्टेज का, नाउ बाय रिमोट कंट्रोल फ्रॉम द ग्राउंड स्टेशन दिस सेकंड स्टेज इज टर्न्ड इन द हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, रिमोट कंट्रोल के जरिए हमने कैलकुलेट किया, हमने उसको सीधा कर लिया 90 डिग्री पर, देन आई गिव इट अ करेक्टेड वेलोसिटी टर्म्ड एज द क्रिटिकल वेलोसिटी सो दैट इट रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ इन स्टेबल सर्क्यूलर ऑर्बिट्स। बात समझ में आ रही है तुम लोग को, पहला स्टेज ऊपर लेके गया, सेकंड स्टेज ऑफ द रॉकेट इज फायर्ड, ओके इट विल गिव इट अ करेक्टेड वेलोसिटी सो दैट इट रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ इन स्टेबल सर्किट, इतना प्रेसिशन होना चाहिए वीसी का, थोड़ा सी आगे पीछे होगा तो पूरा एक्सपेरिमेंट खराब हो जाएगा। और मिनिमम टू स्टेज नहीं है तो हमारे लेवल पे सिखा रहे भाई, दो स्टेजेस है, बहुत सारे स्टेजेस है, बीच में सपोज एक ऑब्स्टिकल आ गया, तो क्या सब वेस्ट हिस्ट्री आगे क्रैश हो गया, हमारा सब मिलियन डॉलर्स का नुकसान हो गया भाई नासा का, तो ऐसे बहुत सारे अंदर तीनों रॉकेट्स लगे हुए रहते हैं, ऐसे रॉकेट्स लगे हुए रहते हैं साइड में रॉकेट्स लगे हुए रहते हैं, ये गया इधर आओ, देखो ऑब्स्टिकल है यार क्या करेंगे,
डायरेक्शन बदल दो. अच्छा डायरेक्शन बदलने के लिए फ्रिक्शन तो होना चाहिए ना, फ्रिक्शन नहीं चाहिए हमारी गाड़ी की तरह करके फ्रिक्शन है. उधर कुछ नहीं है, वैक्यूम है. डायरेक्शन कैसे बदलेंगे? यस, इफ दिस इज देयर, यहां पर आगे हम लोग को क्रैश तो करना नहीं है. हम एक रॉकेट इस जगह छोड़ेंगे तो ये रॉकेट मोमेंटम के कारण है. ये व्हाट अबाउट बुलेट एंड गन ना, एमवी एमवी, तो ये एमवी रॉकेट ऐसे गया तो ये इधर आ गया ना, फिर पीछे रॉकेट फेंक देंगे तो एमवी फॉरवर्ड चला गया. डिजायर्ड हाइट पे कैसे भी करके हम पहुंच जाएंगे. तो मूवीज देखा रहेगा हमने ग्रेविटी, ओके वो जब एस्ट्रोनॉट स्पेस में रुक जाती है तो उसको मूव होना रहता है. कैसे मूव होती है? शी टेक्स अ फायर एक्सटिंग्विशर, देखा है कि नहीं? भूल गए हम. फायर एक्सटिंग्विशर ऐसे मारा तो आगे जाएगा तो पीछे जाएगा, फिर एंड में वो फायर भी खत्म हो जाता है. एक्सटिंग्विशर तो उठा के ऐसे फेंक देती है तो पीछे जाती है. तो एम बी फॉरवर्ड इज एम बी बैकवर्ड. अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग? हमको मूव होना है. हमारे पास एक फुटबॉल है, फुटबॉल आगे फेंकेंगे तो हम भी पीछे जाएंगे. अंडरस्टूड व्हाट्स हैपनिंग? तो होगा ये क्लियर है, क्लियर है एकदम. तो ये कंडीशन है. मिनिमम हाउ मेनी स्टेजेस आर देयर? टू स्टेजेस आर देयर. व्हाट इज क्रिटिकल वेलोसिटी? नाउ आई डिफाइन दैट. इट इज डिफाइंड एज द मिनिमम अमाउंट ऑफ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी सप्लाइड टू अ सैटेलाइट. वेयर वेयर इज द सैटेलाइट? अबाउट द अर्थ सर्फेस. So that it revolves around the earth in stable circular orbit. अरे भाई ये पूरा हमको याद करना है कैसे भी करके. What is critical velocity defined as? Minimum amount of horizontal velocity. ये बहुत बहुत important. Minimum amount of horizontal velocity supplied to a satellite above the Earth's surface so that it revolves around the Earth in stable circular orbit. Minimum amount of supplied to a satellite above the Earth's surface so that it revolves around the Earth in stable circular orbit. Minimum amount of supplied to a satellite above the Earth's surface so that it revolves around the Earth in stable circular orbit. Minimum amount of horizontal. सबको याद होना चाहिए भाई ये word. बहुत horizontal भूल गया मतलब भूल गया, zero मिलेगा सीधा. Minimum amount of horizontal velocity supplied to a satellite above the Earth's surface so that it revolves around the Earth in stable circular orbit. बहुत सही जा रहे हैं तुम लोग. अभी second derivation हम लोग शुरू करते हैं. तो first derivation हुआ है भाई, कौन सा वाला? भूल गए ना, rotation वाला. G lambda is equal to G minus R omega square cos square lambda. कुछ नहीं है, हमको कुछ याद थोड़ी रहता है. Okay. अभी का सब आजकल सब जगह कॉन्टेमिनेशन ना, फूड में कॉन्टेमिनेशन, सब जगह कॉन्टेमिनेशन. क्या करेंगे हम लोग? ओके मैम, हाँ ठीक है, इधर ध्यान दो. सुनो क्रिटिकल वेलोसिटी, हम डायग्राम इधर जो मैं बनाऊंगा वही बनाना है. इधर देखो भाई, अर्थ के स्पेसिफिकेशंस क्या है पता है ना? अरे बोलो यार, एम सैटेलाइट कहाँ होना चाहिए? छोटा है ना, एच आर प्लस एच, छोटा आर. इसको हमको कौन सा वेलोसिटी देना है? क्रिटिकल वेलोसिटी सो दैट इट रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ इन. बहुत सही है जा रहे हो भाई. ये है सर्कुलर मोशन है ना, यूसीएम है नॉन यूसीएम है? कौन बोला नॉन यूसीएम? वीसी सेम है ना भाई, वीसी कॉन्स्टेंट है क्या? नहीं, क्योंकि बदल गया उधर आके. ऐसे रूट ऑफ 5gr 3gr ऐसे कुछ होता है? नहीं होता है, वीसी सेम है. तो यूसीएम नॉन यूसीएम, खाली डायरेक्शन बदल रहा है ना. डायरेक्शन बदलने में कौन हेल्प करता है? सेंट्रीपेटल फोर्स, एक्सेलरेशन. सेंट्रीपेटल, व्हाट इज द फार्मूला ऑफ सेंट्रीपेटल फोर्स? परफेक्ट, एम स्क्वायर बाय एम ओमेगा स्क्वायर आर एम ओमेगा वी. भूलिएगा नहीं उसको, इधर है. अच्छा इन दोनों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स कितना रहेगा? जी एम एम बाय आर स्क्वायर ना, जी बड़ा एम छोटा एम. कितना डिस्टेंस है भाई दोनों के बीच में? आर स्क्वायर. क्या नहीं, छोटा आर आर प्लस एच. छोटा आर बड़ा आर का लैंग्वेज बात करो, आर प्लस एच.
व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ अ सेंट्रीपिटल फोर्स? अरे बोलो ना, एम वी स्क्वायर बाय आर वी, छोटा एम बड़ा एम, कौन सा बॉडी रिवॉल्व कर रहा है? छोटा एम, छोटा एम। Whenever the earth revolves around the sun or the satellite revolves around the earth, who provides the centripetal force? अरे बोलो यार, हाँ, gravitational force provides the necessary centripetal force. ये तो monitor ना, monitor रस्सी घूम रही है, who is providing centripetal force? हम जा रहे हैं बस में, who is providing centripetal force? Electron में, who is providing centripetal force? Gravitation. Can I equate both of them? He is the monitor. So can I say FG provides FCP? So GMM by R square is MVC square by R, na baba? MN M over here, R or R cancel. So VC is under root of GM by chota R. Under root GM by chota R, under root GM by chota R, under root GM by chota R. Yaad hona chahiye, under root GM by chota R, under root GM by, under root GM by, kya VC? Under root GM by small r, under root GM by small r. याद होना चाहिए, सब formulas याद होना चाहिए भाई, सिर्फ formula से भरा हुआ chapter. Okay, next lecture में खत्म, उसके बाद में numerics करके finish, chapter over, खत्म हो गया, कुछ दम नहीं है इसमें. भाई एक बार गाड़ी शुरू होगी तो चलती जाएगी फिर. Accelerate towards success, understand? Yeah. So what is the mass of the earth? 6 × 10⁴ kg. So sir, we can find the value of GM. 100% you can find. Why not? मगर r बदली क्या ना? कौन से आर पे हो तुम? अभी आएगा केस में, अभी आएगा केस में, मैं सिखा रहा हूँ. कौन से आर पे तुम हो? तुमको जाने 36,000 किलोमीटर, 5,000 किलोमीटर, कितना जाना है तुमको? ये वैल्यू उसके हिसाब से डिपेंड होगा ना भाई. समझ में आ रही बात? अच्छा, केस की बात करते हैं हम लोग, केस 1. ये सब केसेस जो है न्यूमेरिकल्स में बहुत हेल्प करते हैं. ये तो बेसिक है, डेरिवेशन 2 मार्क के लिए पूछे, डायग्राम ये बनाने खत्म हो गया. और डेफिनेशन है, डेफिनेशन लिखना नहीं भूलिएगा. मिनिमम एंड हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी अप्लाई टू अ सैटेलाइट अबाउट द सरफेस सो दैट इट रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ इन स्टेबल सर्कुलर ऑर्बिट. वीसी इज अंडर जीएम बाय छोटा. अच्छा, याद है जीएम के दो फॉर्मूले, जी बड़ा आर स्क्वायर व्हिच इज जी एच छोटा आर स्क्वायर, इसमें डाल सकते हैं. तो वीसी, अरे बोलो ना यार, जी आर स्क्वायर बाय छोटा आर, कैंसिल करेंगे? नो, हाँ, दिस इज आर प्लस एच. कुछ भी नहीं करना, तुम लोग कुछ भी कर सकते हैं, मैं तो मालूम है पहले से. मेरे ये वाला, ये न्यूमेरिकल्स में काम लगेगा. अच्छा, दूसरा वाला भी हो सकता है भाई, पीसी जीएम की जगह जी एच छोटा आर स्क्वायर अपॉन छोटा आर रूट ऑफ दैट, कैंसिल कैंसिल, जी एच छोटा आर. आई करेंगे, ये न्यूमेरिकल्स में काम लगेगा. अगर आपको जी एच दिया है तो ये फॉर्मूला इस्तेमाल करना है. अगर आपको जी दिया है, बड़ा आर दिया, छोटा आर दिया, तो ये फॉर्मूला इस्तेमाल करना है. अगर बड़ा जी दिया है तो ये फॉर्मूला इस्तेमाल करना है. कुछ भी नहीं कर सकते इसमें, क्या कंफ्यूजन होता है? ये सब बड़ा जी छोटा जी में सर नहीं दिया, क्या करेंगे? ये सब मैं पहले से ही बता रहा हूं. उधर जाके न्यूमेरिकल्स में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आपको, चाहे बुक में दिया रहे, केस में के नहीं दिया रहे, हमने आपको प्रूफ कर दिया है. दूसरा केस, क्लोज टू द अर्थ. मेरी बात सुनो इधर, क्लोज टू अर्थ, क्लोज टू अर्थ जब भी बोलेंगे तो हाइट इज जीरो, अप्रोक्सीमेटली जीरो. मतलब क्या? हाइट इज वेरी स्मॉल कंपैरेटिवली टू दिस आर. ये आर कितना है? 6,400 किलोमीटर. ये हाइट बहुत छोटा है, 10% तक काम करता है ना शॉर्टकट. 500 किलोमीटर, 600 किलोमीटर, 640 किलोमीटर, 10% हो गया. अरे जी एच एच 1 - 2 एच बार मैंने आपको बताया था, क्लोज टू अर्थ. हाइट इज वेरी नेग्लिजिबल इन फ्रंट ऑफ आर. तो यहां पर क्या करेंगे? तो व्हेनेवर हाइट इज जीरो, कैन आई से छोटा आर व्हिच इज आर प्लस एच, बट एच इज जीरो, सो छोटा आर विल बिकम इक्वल टू बड़ा आर. सो व्हेनेवर आई यूज क्लोज टू द अर्थ, रिमेंबर छोटा आर इज बड़ा आर. क्लोज टू अर्थ क्या पंच लाइन है? छोटा आर इज बड़ा आर, छोटा आर इज बड़ा आर, छोटा आर इज बड़ा आर, छोटा. तो हर फॉर्मूले में छोटा आर की बड़ा आर, क्या हो गया फॉर्मूला बताइए मुझे यार. अरे बोलो यार, जी एम बाय बड़ा आर, विच को बोलते हैं जी एम जी आर स्क्वायर. सो जी आर स्क्वायर, मेरी बात सुनो, जी का वैल्यू 9.8, आर का वैल्यू 6,400 किलोमीटर, किलोमीटर मतलब 10 to 3,
इस वैल्यू आएगा अप्रोक्सीमेटली विल कम 8 किलोमीटर्स पर सेकेंड. So how much is the critical velocity of the satellite moving close to the earth? 8 किलोमीटर. बहुत ज्यादा भाई, 8 किलोमीटर एक सेकंड में, 8 किलोमीटर एक सेकंड में, मतलब क्या है, एक सैटेलाइट घूम रहा है अर्थ के सराउंडिंग में. कितना, 1.5 घंटे में, 1 किलोमीटर में. मैं अभी थोड़ी देर में प्रूफ करूंगा कि ये एक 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 1 आवर 24 मिनट में कंप्लीट करेगा, एक राउंड थोड़ी देर में आएगा. इसका स्पीड कितना है, 8 किलोमीटर, बहुत फास्ट. क्या काम का है, देखो मेरी बात सुनो, बहुत इंटरेस्टिंग काम है इसका. ये क्या करता है, अर्थ के फोटोग्राफ्स खींचता है, नजदीक है ना, अच्छा काट काट कर सब जगह के फोटोग्राफ्स खींचेगा. इस ट्रिप का पहले फोटोग्राफ खींचेगा, ये पट्टी का खींचेगा, फिर यार अर्थ तो घूम जाएगा, तो ऐसे घूम गया तो दूसरा पट्टी आ गया, तब तक वो एक चक्कर कंप्लीट करके वापस आया, अभी दूसरा चक्कर दूसरे पट्टी का फोटो ले रहा है, फिर ऐसे घूमते घूमते पूरे दुनिया का फोटो लिया ना उसने. ऐसे तो गूगल अर्थ चलता है भाई, समझ में आ रहा है, पूरी दुनिया का खट खट खट. हमारा घर देखना, हम घर देख सकते हैं, देखता ना तुम लोग कभी कभी, नहीं ये. तो उसके लिए क्या होना चाहिए, सैटेलाइट अर्थ से नजदीक होना चाहिए, दूर से फोटो, 3600 किलोमीटर से दूर से लेगा फोटो, तो फोटो तो नहीं आएगा. अब यहां पे नहीं आ रहा तो ब्लर तो वहां से कैसे आएगा, बराबर है कि नहीं, नजदीक होना चाहिए ना रेजोल्यूशन के लिए, प्रॉपर नहीं होगा बना. तो ये चीज है एक क्लोज टू द अर्थ, तो क्लोज टू द अर्थ सैटेलाइट इसके लिए, ताकि हम स्पाई सैटेलाइट हो या कुछ हो तो अर्थ के नजदीक रखे हम कर सकते हैं उसको. तीसरा वाला भी है केसरी, इन टर्म्स ऑफ रो, रो पढ़ेंगे नहीं तो रोएंगे. हाँ इधर ध्यान, रो रो क्या होता है, डेंसिटी, रो क्या होता है, डेंसिटी, डेंसिटी इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी. क्लोज टू द अर्थ का ही एक्सटेंशन है, सुना मेरी बात याद है इसका, क्लोज टू द अर्थ मतलब छोटा आरएस बड़ा, छोटा आरएस बड़ा, तो वीसी का फॉर्मूला क्या रहेगा बताइए यार मुझे, अंडर रूट जीएम बाय बड़ा आर लिख लिया मैंने, बड़ा आर क्या कह रहा है कि क्लोज है. अच्छा मतलब रो के टर्म्स में चाहिए मास ऑफ डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, डेंसिटी इनटू, हां तो डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, वॉल्यूम माने ना 4/3, ये उड़ गया, ये बाहर निकला, अरे बाहर निकला, बोलो यार कितना बाहर निकला, 4 बाहर निकला, 4 का 2 हो गया 2r रूट ऑफ जी रो पाई बाय 3, ये बीसी बना हमारा, बना हमारा बन गया. तो न्यूमेरिकल्स में अगर रो दिया है आपको तो आप ना ये फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, ना ये करेंगे, ना वो करेंगे, ये वाला करेंगे, आपको डिराइव करने आना चाहिए. इतने बहुत फॉर्मूलाज आप याद नहीं रख सकते, आपको ये फॉर्मूला याद रखना है. मैं बोलूँ क्लोज टू छोटा आर बड़ा आर, अच्छा जी एम जी आर स्क्वायर, जी आर स्क्वायर पता है, डाल सकते हैं, नहीं समझे, ये वही चीज है भाई, ये आना चाहिए. और ये स्टार्टिंग में जो फॉर्मूला है ना पहले लेक्चर के, वो आना चाहिए, BC is under root GM by छोटा r, BC is under root GM by बड़ा r, ये this is critical velocity, minimum amount of horizontal velocity supplied to a satellite from a point above the earth surface so that it revolves around the earth in stable circular orbit. बात समझ में आ रही है, अभी क्लियर है, सब क्लियर है, बराबर, ठीक है. दिस इज द सेकंड डेरिवेशन व्हिच आई कंप्लीट. नाउ द थर्ड डेरिवेशन, कोई बता सकता है इज दिस यूसीएम और नॉन यूसीएम? तो यूसीएम में हमने एक टर्म डिफाइन किया था टाइम पीरियड, यूसीएम इज द यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, टाइम पीरियड हमेशा डिफाइन किया जाता है उसमें, टाइम पीरियड इज डिफाइंड एज द टाइम टेकन फॉर एक चक्कर के लिए कितना टाइम लगेगा उसको बोलेंगे ना टाइम पीरियड. एंड वीसी का फॉर्मूला भूलना नहीं है, अंडर रूट जीएम बाय छोटा r, जनरल फॉर्मूला है वो, अंडर रूट जीएम बाय, बिकॉज अभी आएगा वो. तो एक चक्कर में जो टाइम लगता है उसको बोलते हैं टाइम पीरियड टी. टाइम को मैं लिख सकता हूं डिस्टेंस बाय स्पीड बेटा, टी डिस्टेंस कितना है, एक चक्कर का डिस्टेंस कितना है, पकड़ के मारूंगा वो 2πr नहीं होता, नहीं होता, होता है ना 2πr. स्पीड कितना है, वीसी से जा रहा है ना, अरे देखो यार रॉन्ग है के बराबर है तो बोलो ना यार, इधर 2πr बाय वीसी, 2πr बाय 2πr बड़ा r बाय वीसी, छोटा r बाय वीसी,
बिकॉज इट इज एट हाइट, इट इज एट हाइट. अगर क्लोज टू होता तो बराबर, वेरी गुड हो गया. ठीक है, टू पाई आर बी सी. बी सी का फॉर्मूला क्या है? छोटा आर. अरे जी एम बाय छोटा आर, जी एम बाय छोटा आर, ये छोटा आर ऊपर ले सकता हूं मैं. अभी देखो बहुत सारे लोग को समझ में नहीं आएगा. इधर देखो, ये ऐसे बनाऊ, ये क्या हो गया? ये तो है, सर ने बराबर है कि नहीं है? बराबर है. क्या किया मैंने? ये आर स्क्वायर हो गया रूट के अंदर, और ये आर तो आर क्यूब हो ना. अरे क्या है इसमें, इजी तो है यार. टू बाय अंडर रूट आर क्यूब बाय जी एन, टू बाय अंडर रूट आर क्यूब बाय, टू बाय अंडर रूट आर क्यूब बाय, टू बाय अंडर रूट आर क्यूब बाय जी एन. ये फॉर्मूला है टू बाय अंडर रूट आर क्यूब बाय जी एन. सुनो मेरी बात अगर. अच्छा इसके भी दो फॉर्म्स है, जी एम. अरे जी एम, जी एन क्या है? जी आर स्क्वायर, जी एच छोटा आर स्क्वायर डाल सकते हैं इसमें. केस वन सुनो यार, अगर टी एस टू पाई अंडर रूट आर क्यू बाई जी बड़ा आर स्क्वायर, विच कुड ऑल्सो बी रिटन एज टी एस टू पाई अंडर रूट आर क्यू बाई जी एच छोटा आर स्क्वायर. छोटा आर इन दिस कैंसिल, सो टी का फॉर्मूला क्या बना? बोले यार आर बाय जी एच. ये भी मिलेगा, बहुत सारे न्यूमेरेटिव ने जो दिया उसके हिसाब से अपन को मैनिपुलेट कर रहा है. किस टू क्लोज टू अर्थ, और क्या करना है क्लोज टू अर्थ में? भूल गया, क्लोज टू अर्थ में छोटा आर इज बड़ा आर, छोटा आर इज बड़ा आर. तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा भाई? टू पाई अंडर रूट बड़ा आर क्यूब बाई जी एन, बट जी एन जी आर स्क्वायर, जी आर स्क्वायर ये कैंसिल, ये कैंसिल. कितना फॉर्मूला आया? बोलो बोलो. अंडर रूट दिस आंसर वाज द सेम आंसर व्हिच आई डिड इन वेटलेसनेस ऑफ अ इक्वेटर. चीज सेम है, मतलब वो चीज सेम नहीं है, वैल्यू सेम आएगा. वैल्यू सेम होने से थोड़ी ऐसे होता है कि चीज सेम हो गया. ये इसका आंसर कितना आएगा? 1 आवर 24 मिनट्स. मतलब एक सैटेलाइट अगर अर्थ के नजदीक चक्कर लगा रहा है तो उसका, अभी तो सिखाया मैंने, उसका वेलोसिटी कंटिन्यू कितना होना चाहिए? 8 किलोमीटर पर सेकंड. एंड उसका टाइम पीरियड अप्रोक्सीमेटली होना चाहिए 1 आवर 24 मिनट्स, विच इज 5077 सेकंड्स. तो अभी प्रूफ किया ना भाई मैंने, मतलब सब एक एक्सटेंशन है, एक चीज चलती आ रही है, वो चलते ही जा रही है ऐसे. टू बाय अंडर रूट आर क्यूब बाय जी एम, विच इज जी आर स्क्वायर, विच इज जी एच छोटा आर स्क्वायर. दिस क्लियर? अगर मैं बोलूं इन टर्म्स ऑफ रो, तो इन टर्म्स ऑफ रो तो क्लोज टू अर्थ पहले लिखेंगे. क्लोज टू अर्थ में क्या हो जाएगा ये बताइए मुझे. टू पाई अंडर रूट बड़ा आर क्यूब बाय जी, एम को लिख सकते हैं डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, दैट इज 4/3 पाई आर क्यूब. ये उड़ गया, 3 ऊपर गया. अरे नहीं बाबा, 3 जी रो 4 पाई. अच्छा टू पाई अंदर ले लूंगा, टू पाई अंदर ले ली तो ये भाई अंदर गया. ये इनटू क्या हो गया भाई? जीरो. हाँ जीरो, 3/3. ये सब याद करने की चीज नहीं है, ये सब न्यूमेरिकल्स में आएगा. आपको वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है, प्रूफ करना है, वैल्यू डाल देना आंसर आपको आ जाएगा. देख लो भाई कुछ दम नहीं है, एकदम इजी चीज थी. पहला लेक्चर के जितने फॉर्मूलाज याद कर लिए है उसको आ जाएगा. ये तो खाली 3 फॉर्मूलाज थे, जी लैम्डा इक्वल टू जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर कॉस स्क्वायर लैम्डा, वी सी इज अंडर रूट जी एम बाई छोटा आर, और तीसरा वाला 2 पाई अंडर रूट आर क्यूब बाय जी एम, 2 पाई अंडर रूट आर क्यूब बाय जी एम. तो बाकी सब तो तुमको आना, नेक्स्ट टाइम मैं पूछूंगा, सब आना तो चाहिए वैसे भी. आगे बढ़ते हैं हम लोग. ओके आना चाहिए भाई, ऐसे थोड़ी होता. ओके लिसन हो जाना. अच्छा मैं क्या करता हूँ, मैं ये इक्वेशन को स्क्वायर करता हूँ, स्क्वायर करता हूँ. स्क्वायर करने आता है क्या? आता है, बोलो. टी स्क्वायर आर क्यूब बाई जी एम, ऐसे लिख सकते हैं. 4 कांस्टेंट, पाई स्क्वायर कांस्टेंट, जी यूनिवर्सल कांस्टेंट, एम मास ऑफ द अर्थ कांस्टेंट, कैसे कांस्टेंट? टी स्क्वायर इज प्रोपोर्शनल टू, बहुत सही, बहुत सही.
इसको बोलते हैं केपलर्स थर्ड लॉ ऑफ प्लैनेटरी मोशन. ये केपलर्स थर्ड लॉ ऑफ प्लैनेटरी मोशन. केपलर जो आया था ना, याद है स्टोरी बोला था फर्स्ट लेक्चर, केपलर था टाइटो के बाद में, हाँ सब याद है, वो नाम याद है टाइटो. तो वो जमाने में ओके सुनो यार इधर प्लीज, ब्रूनो टाइको ओके उन सबको अगर उन्होंने कहा ना हीलियोसेंट्रिक थियरी ऑफ द यूनिवर्स, तो उनको ब्रूनो को तो जिंदा जला दिया था उन्होंने. तो तुमने कैसे कहा सन इज एट द सेंटर ऑफ द अर्थ, अर्थ इज देयर एट द सेंटर, अर्थ इज एट रेस्ट, ऐसे नहीं होना चाहिए. ठीक है, क्या कहा गया, इट वेंट अगेंस्ट द चर्च ओवर देयर एट दैट टाइम. ओके कॉपरनिकस जो था उसने भी गुड बोला, मगर वो सब चुप रहे. ये होगा ये इसने फॉर्मुलेट किया थियरी, और वो टाइम पे थोड़े लोग जो थे वो समझदार हो चुके थे, तो उन्होंने मानना शुरू कर दिया. अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग. और इसने तीन लॉस फॉर्मुलेट किए, उसमें से एक लॉ टी स्क्वायर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब. इसका मतलब दिस इज वैलिड फॉर रेवोल्यूशन, एनी काइंड ऑफ रेवोल्यूशन व्हिच इज देयर इज वैलिड फॉर दिस. रेवोल्यूशन कहां पर होता है, हर प्लैनेट में होता है. अच्छा इलेक्ट्रॉन में भी रेवोल्यूशन होता है कि नहीं? तो सीईटी में कभी कभी क्वेश्चन इलेक्ट्रॉन्स के भी आते हैं, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस. हम ये फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि सब कांस्टेंट तो निकल गए ना बेटा, ये कांस्टेंट जी नहीं है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स में, कांस्टेंट इज 1/4πε0. अरे एफजी देखो थोड़ा कंपेयर करते हैं हम लोग, थोड़ा दिमाग और चलेगा हमारा. एफजी का फॉर्मूला g(m1)(m2)/r2, कूलम्स लॉ का फॉर्मूला आया था 1/4πε0. हाँ तो जी का वैल्यू वाज टेकन बाय 1/4πε0. अरे दुनिया के लॉज है ना सब सेम है, आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है. m1 हैज टेकन द प्लेस ऑफ क्यू, r इज आर ओनली, तो क्या भाई सेम ही तो है. मगर ये अट्रैक्टिव और रिपल्सिव है, ये हमेशा क्या दम है, एकदम इजी है. तो भाई कांस्टेंट निकल गए ना, देखो ना मास और जी तो निकल गया, तो ये और ये भी निकल गया, तो कैन आई यूज टी स्क्वायर इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब इन इलेक्ट्रॉन्स आल्सो. यस दम है ना, ओके लिसन ना. अच्छा सपोज एक एग्जांपल हम लोग लेते हैं कि भाई आज का टाइम पीरियड इज 1 ईयर, आज का रेवोल्यूशन टाइम इज 1 ईयर एंड रेडियस इज आर, रेडियस ऑफ द ऑर्बिट कितना है, सपोज रेडियस बिकम्स 2 आर, सो मच विल बी द टाइम पीरियड. मैं फिर से सिखाऊंगा, न्यूमेरिकल में आएगा, मगर अभी समझ लो कैसे यूज करते हैं. कैन आई यूज टी स्क्वायर इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब, so t1 upon t2 the whole square will be r1 upon r2 the whole cube. अरे नहीं, t1 is 1 year, t2 square, r1 upon r2 तो कम r upon 2r the whole cube ना, भाई ये cancel है, 2 cube होता है 8 उधर गया, तो t2 square will become 8, so t2 will become 2√2, that is 2.828 years. तो एक साल का हो गया 2.8 years. अगर ये जो रेडियस है ना अर्थ का वो डबल हो जाए, मतलब अर्थ का दूरी सन से डबल हो जाए, तो एक साल में कितना टाइम लगेगा, एक साल में हाँ इंटू 365 डेज कर लो, तो उतने नंबर ऑफ डेज तुम्हारे को लगेंगे एक चक्कर कंप्लीट करने में. ऐसे क्वेश्चन आते हैं, गहरेंगे. अच्छा दिन रेडियस आधा भी हो सकता है, तो आधा होगा तो ये 1/8 हो जाएगा ना, तो 1/2√2 years हो जाएंगे ना. समझ में नहीं आ रहा, ठीक है ठीक है. Have you understood this case? Is there? अभी हम आगे बात करते हैं, क्लियर हो गया ये चीज. दिस इज नथिंग बट टाइम पीरियड, जस्ट डिस्कसिंग टाइम पीरियड. नाउ मैं पढ़ाने वाला हूँ, ज्यादा घड़ी की तरफ देखो मत इधर. हाँ सुनो यार, इधर देखो, पे अटेंशन हो यार.
इधर ध्यान दो। सपोज ये औरत है, सपोज मैंने उसको ये क्या है भाई, सैटेलाइट है ना, इसको मैंने क्रिटिकल वेलोसिटी से कम स्पीड दिया, चाहिए कितना? अरे चक्कर लगाने के लिए कितना चाहिए भाई? क्रिटिकल नहीं दिया मैंने, क्रिटिकल नहीं दिया उसको, कम दिया, क्या होगा? गिर जाएगा वो, इट विल फॉल बैक टू द अर्थ सरफेस, और इट कैन फॉलो ऑल्सो एन एलिप्टिकल पाथ एंड देन इट विल फॉल बैक टू द अर्थ सरफेस। मतलब क्या होगा, और क्या एटमोसफेयर में घुस गया, ये तो ऊपर लेके गया तो एटमोसफेयर से बाहर है, घूमते घूमते और क्या एटमोसफेयर में आया पर अर्थ के अंदर चला गया, इट विल फॉल बैक टू द अर्थ सरफेस। ऐसे भी हो सकता है, कम स्पीड है तो इट फॉलो अ पैराबोलिक पाथ, थोड़ा ज्यादा स्पीड है मगर क्रिटिकल से कम है तो क्या होगा, वो एलिप्टिकल पाथ ट्रेस करेगा मगर ओके गिर जाएगा अर्थ के अंदर। अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग, इट विल फॉल बैक टू द अर्थ सरफेस, ये एक कंडीशन है। अच्छा क्रिटिकल देंगे तो क्या होगा, बोलो यार, ये अर्थ है। अगर मैंने क्रिटिकल दिया तो बहुत अच्छा भाई, अभी तो हमने किया, क्या करेगा भाई, उसको तो बहुत अच्छा लगता है गोल घूमने में, लगेगा ना, सही है क्रिटिकल स्पीड तो सैटेलाइट है। थर्ड वाला, अगर हमने मोर देन क्रिटिकल दिया बट लेस देन एस्केप दिया, एस्केप स्पीड से कम दिया, एस्केप स्पीड क्या होता है, मिनिमम अमाउंट ऑफ वेलोसिटी सप्लाई टू अ सैटेलाइट सो दैट इट एस्केप फ्रॉम द इन्फ्लुएंस ऑफ द अर्थ एंड नेवर एवर रिटर्न्स, मेरे फील्ड से बाहर निकल जाओ, वो स्पीड कौन सा, एस्केप स्पीड। अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग, ये एस्केप, एस्केप मतलब क्या क्या होता है, एस्केप क्यों क्यों कराते हैं, एस्केप दूर भगाना क्यों हमको, सपोज एक सैटेलाइट खराब हो गया तो उधर रिपेयर वेयर करने थोड़ी जाएगा वो टाटा स्काई की तरह, कोई जाएगा थोड़ी, वो मिलियन डॉलर्स का खर्चा हो जाएगा भाई रिपेयर करने, क्या करते हो लोग, वो सैटेलाइट को इतना एनर्जी देते हैं और दूर भगा देते, गेट ऑफ फ्रॉम हियर, वी विल लॉन्च अ न्यू सैटेलाइट, दैट वेलोसिटी व्हिच इज गिवन टू इट इज टर्म्ड एज एस्केप स्पीड, क्रिटिकल स्पीड गोल घुमाने के लिए, एस्केप स्पीड दूर भगा देने के लिए उसको, वो अपने फील्ड से बाहर निकाल देने के लिए। अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग, इतना जोर से एनर्जी देते हैं ताकि वो भाग जाता है, वो आता ही नहीं वापस ऐसे, मगर हमने एस्केप स्पीड से कम दिया उसको, आर यू गेटिंग इट, तो एस्केप स्पीड से हमने उसको कम दिया तो क्या होगा, इट विल फॉलो एंड पे अटेंशन होगा, इट विल फॉलो एंड व्हाट विल फॉलो, इट विल फॉलो एन एलिप्टिकल ऑर्बिट, व्हिच ऑर्बिट विल फॉलो एलिप्टिकल, बट दिस विल बी द फार्देस्ट पॉइंट एंड दिस विल बी द नियरेस्ट पॉइंट, द फार्देस्ट पॉइंट इज टर्म्ड एज द एपोजी, this is a term, physics ka term, apogee, and this is termed as the perigee, kya kehte hai isko, perigee, aur isko kya kehte hai, apogee, bhai aise elliptical orbit mein trace karta rahega, bhagega nahi, will follow which orbit, and elliptical orbit, ye samajh mein aa rahi hai baat, after that, suppose I give escape speed, or more than escape speed, If I give escape speed, क्या होगा? It will escape from the influence of the earth, following a parabolic path and never ever return. कहाँ पर चला जाएगा वो? Infinity. Infinity पर चला जाएगा और वापस कभी भी नहीं आएगा. ये escape speed का derivation हम बाद में करेंगे. ऐसी जगह पर चला जाएगा जहाँ potential energy zero हो. ऐसी जगह पर चला जाएगा जहाँ potential zero हो. समझ में आ रही है ना, लैंग्वेज समझ में आ रहा है, लैंग्वेज भी समझ, पोटेंशियल का मतलब नहीं पता ही नहीं हमको, ओके, आउटसाइड द फील्ड हाउ मच इज द पोटेंशियल, जीरो, कैसे पता चला, मैंने बोला इसके लिए, हाँ ड्यू टू द अर्थ। सुनो एक कहानी सुनाता हूँ मैं 2 मिनट की, तुमको ये लैंग्वेज समझ में आएगा पोटेंशियल, ओके ओके, माई फ्रेंड हैज हैड ओपनड अ क्लास, उसने क्लास खोला किधर, ओके स्टील मार्केट के बीच में, देयर वाज ऑल स्टील हार्डवेयर का दुकान था सब बीच में, उधर के बीच में जाके उसने क्लासेस खोल दिया, वो सोच रहा था बहुत बच्चे आएंगे, कोई आया नहीं उसके पास, क्यों नहीं आया, बिकॉज ही हैड ओपन द क्लास आउटसाइड द फील्ड, बराबर है,
बच्चे ही नहीं उधर, ना कॉलेज है ना कुछ है ना कोई रहता है उधर, दूसरा मार्केट है। हाँ, उसने ऐसी जगह पर खोला जहाँ पर फील्ड नहीं है, तो उधर का पोटेंशियल कितना रहेगा? तो हमेशा याद रखना, इन्फिनिटी पे पोटेंशियल कितना होता है? जीरो। अगर आपको पोटेंशियल करना है या पोटेंशियल एनर्जी चाहिए तो आपको फील्ड में आना पड़ेगा ना। मैं ये मेरे मुझे पढ़ा वड़ा दो, मुझे चाय का दुकान खोलना है। तो चाय का दुकान ऐसे कोई भी अलोन एरिया में जाके तुम खोलेगे तो वो तो चलने वाले को आएगा ही नहीं। हाँ, ये भी चाय का दुकान खोलेगा थोड़ी चलने वाले। ओके, चाय का दुकान कहाँ खोलना है? कॉलेज के बाजू में या उधर क्लास के बाहर? अंडरस्टैंड? तो उधर बहुत ज्यादा पोटेंशियल है। अच्छा, हाईवे पे खोल दिया, उसमें कोई आता ही नहीं है तो बैठा है ऐसे, तो सर को आता नहीं। बोला भाई फील्ड में खोलना चाहिए ना तुमको। तो आउटसाइड द फील्ड हाउ मच इज द पोटेंशियल? जीरो। ये अभी कोई दिमाग में फिट गया, कोई भूलेगा नहीं। आउटसाइड द फील्ड हाउ मच इज द पोटेंशियल? अच्छा, ये ताकत लगा भी दो, दस एडवर्टीजमेंट भी कर दो, मार्केटिंग को आने वाला है? कोई आने वाला नहीं है। तो गो, हाउ मच इज द एनर्जी विच यू सप्लाई आल्सो? जीरो। हाउ मच इज द पोटेंशियल एंड पोटेंशियल एनर्जी? जीरो। ऑलवेज सीटी में पूछा गया है हाउ मच इज द पोटेंशियल एंड इन्फिनिटी, तो पता ही नहीं ना हमको तो कॉन्सेप्ट कुछ। How much is the potential and infinity now? Zero. याद रखना है चीज़, reference points, हमेशा potential का कितना लिया जाता है, infinity which is how much? Zero. Got it? It's yeah, यहाँ पर, it's a fact over here that it is going to move. ये हमने करके देखा है, करके देखा है कि ऐसे perigee पे जाता है फिर apogee पे जाता है। Understand? We are discussing the facts over here. When? Which further? एस्केप थोड़ी है, अर्थ के इन्फ्लुएंस के अंदर ही है ना। दूर गया, अर्थ ने उसको फिर से पकड़ लिया, जाना नहीं है तुम लोग इधर, आ जाओ फिर से वापस। फिर से आया, फिर से जा रहा है, फिर से आया, फिर से जा रहा है। लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम हो रहा है। व्हेनेवर इट इज गोइंग ना, वी वन इंटू आर वन विल बिकम इक्वल टू वी टू इंटू आर टू। तो जैसे दूर जाएगा उसका स्पीड कम हो जाएगा, और जैसे नजदीक आएगा उसका स्पीड बढ़ जाएगा। Speed will be minimum. Distance is maximum. Is the distance infinity? No. Then what are you saying? Then? Okay. Of weight, what? Of the?